चलिए अब इस मोबाइल का हम खोलेंगे, पूरा नट धीरे धीरे खोलेंगे। उसके बाद सिम निकालेंगे, रस्सी निकालेंगे, फिर उसके बाद हम सब नट खोलेंगे। पूरा नट निकाल कर तब हम मोबाइल पूरा खोलेंगे। धीरे धीरे पूरा स्क्रू देख लेते हैं, खुलने में मोबाइल का दिक्कत ना हो। पूरा अब नट निकालेंगे, बहुत अच्छा से धीरे धीरे खोलेंगे कि स्क्रू मिस ना हो। मेरे चैनल पे नई आए हो तो आप सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। पूरा बढ़िया से एकदम पैनल खोलेंगे, उसका बॉडी बढ़िया से एकदम आराम से हम खोलेंगे कि मोबाइल टूट ना जाए। उसके बाद सब आराम से पहले उसका पहले डिस्प्ले हटाएंगे कि फूट ना जाए डिस्प्ले निकालने में। उसका पैनल निकालेंगे, फिर उसके बाद लाइट निकालेंगे, फिर उसके बाद स्पीकर निकालेंगे, फिर उसके बाद किट निकालेंगे। उसके बाद थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे कि मेरा चार्जिंग निकलने में थोड़ा बढ़िया से हीटिंग हो जाए। फिर उसके बाद हार्ड गन से हम थोड़ा हीट करेंगे। हार्ड गन से हीट करेंगे कि कम से मेरा चार्जिंग पिन बढ़िया से के लिए उसका पिन टूट न जाए। बहुत आराम से निकालेंगे, थोड़ा थोड़ा हीट कर कर। बहुत आराम से तुम निकालेंगे। ज़बरदस्ती नहीं निकालेंगे, आराम से निकालेंगे कि मेरा प्रिंट भी ना कवरे, चार्जिंग भी बढ़िया से निकल जाए। बहुत बढ़िया से निकल गया चार्जिंग। उस पर थोड़ा पेस्ट लगाएंगे। थोड़ा पिन के काट देंगे कि बैठने में थोड़ा सा दिक्कत ना हो। आप बहुत अच्छे से हम थोड़ा थोड़ा एकदम चार्जिंग को थोड़ा थोड़ा सोल्डर करके बढ़िया से तुम करेंगे। फिर उसके बाद साफ करेंगे।
सोल्डिंग से बढ़िया से एकदम पेस्ट लगाए दे दें थोड़ा, फिर ओकर बस चार्जिंग पिन लगाएंगे। फिर ओकर बाद ऊपर से बटन थोड़ा सा छुड़ाएंगे कि मेरा जर ना जाए बटन। फिर ओकर बाद थोड़ा सा रंगा लेंगे, फिर ओकर बाद धरेंगे एकदम आराम आराम से, बहुत बढ़िया से बढ़ जाए चार्जिंग। एकदम जगह पकड़ के बिठाइए, बहुत बढ़िया से बैठेगा। थोड़ा थोड़ा पेस्ट लेके कि शॉर्ट न करे, ऐसा ऐसी वहाँ का ऐसी शॉर्ट ना हो, आराम आराम से हम बिठाएंगे। थोड़ा पेस्ट थोड़ा रंगा लेके थोड़ा थोड़ा ऐसे जाम कर देंगे कि हिले जन, जैक हिल जाएगा तो फिर चार्जिंग अगला का ख़राब हो सकता है कस्टमर का। बहुत आराम से बैठाएंगे मजबूती से के साथ, कीबोर्ड भी ना ख़राब हो, चार्ज भी मजबूत बढ़ जाए। बहुत बढ़िया से बैठाए, हिल नहीं रहा है। फिर उसके बाद जैक के पीछे के सोल्डिंग करेंगे कि जैक बढ़िया से बढ़ जाए। बहुत आराम आराम से सोल्डिंग करेंगे कि जैक बढ़ जाए। बहुत अच्छे से मुझको करेंगे एकदम बहुत बारीक के साथ। बहुत बढ़िया से बैठाएंगे, पिन कवर न जाए। फिर बहुत मजबूत के साथ बैठ गया, बहुत अच्छा से दम बैठ गया दम। उसको हम बैटरी लगा के चेक करेंगे कि चार्ज ले रहा है कि नहीं ले रहा है। इसको हम चार्जिंग पिन लगाएंगे। बहुत बढ़िया से एकदम आराम से लगाएंगे चार्जिंग पिन। itel लिख दिया, देखिए चार्ज होने लगा, चार्ज लेने लगा बहुत अच्छे से एकदम। बहुत आप लोग नए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और मोबाइल रिपेयरिंग के सब्सक्राइब करना ना भूलें। नए नए वीडियो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।